देखिए, आपका और आपका पत्नी का ब्लड ग्रुप एक ही है। तो काहे नहीं रहेगा? हैं? जब 5 साल से हमरे ने खून पी रही है वो। दुनिया में एक ऐसा चीज जो कभी पत्नी की नहीं हो सकती। क्या? गलती। दीपक BNPTS ने हमें यह वीडियो सजेस्ट किया था कि कैसे प्रिंस कुमार की तरह लास्ट में हंसी का साउंड ऐड किया जाए। तो आप इन्हें जाके टिकटॉक पे फॉलो कर सकते हैं। आपको मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सबसे पहले जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में आ रहे घंटे को दबा दीजिए ताकि मैं जब भी अपने वीडियोस को डालूं सबसे पहले आप देखें। इस वीडियो को आप पूरे शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि आप अगर थोड़ा सा मिस करते हैं तो कुछ न कुछ आप जरूर मिस कर जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो हमें इस टाइप के वीडियो को एडिट करने के लिए एक एडिटर की ज़रूरत पड़ेगी। तो हम अभी यूज करने वाले हैं पावर डायरेक्टर। तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको पावर डायरेक्टर शो कर रहा है वाटरमार्क। इसे हटाने के लिए हमें एक काम करना होगा। तो सबसे पहले हम इस पावर डायरेक्टर को अनइंस्टॉल कर देते हैं। अब हमें डाउनलोड करना होगा पावर डायरेक्टर AC मार्केट से। AC मार्केट डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल पे आपको AC मार्केट लिखना पड़ेगा। acmarket.net आप सर्च करेंगे तो आप AC मार्केट के ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाएंगे और यहाँ से आप ऐप को डाउनलोड कर लें इस पर क्लिक करके। डाउनलोड करके इंस्टॉल करने के बाद आपको कुछ AC मार्केट का लोगो कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा। तो आप इसे ओपन कर लें। तो ये लगभग सेम प्ले स्टोर के टाइप का ऐप है जिसमें आप सारे ऐप और क्रैक वर्जन आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। हम यहाँ से पावर डायरेक्टर वीडियो एडिटर को डाउनलोड कर लेते हैं। इस पे जाने के बाद यहाँ पे इंस्टॉल क्लिक कर देते हैं। यह 52 MB का फाइल है तो इसे डाउनलोड होने में थोड़ा टाइम लगेगा। अब चलिए बात करते हैं आप लाफिंग साउंड कहाँ से लाएंगे। तो सबसे पहले हमें यूट्यूब खोल लेना है और हमें सर्च कर लेना है क्राउड लाफिंग साउंड। इसे सर्च करने के बाद हमें इस 6 सेकंड के ऑडियो को डाउनलोड कर लेना है। तो आप यूट्यूब के वीडियो को कैसे डाउनलोड करते हैं, तो आपको ऑडियो डाउनलोड करने के लिए आपको स्नैपट्यूब ऐप चाहिए। तो इसे शेयर करें, यहाँ से शेयर करके यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड विथ स्नैपट्यूब। इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन आ जाता है, ये देख सकते हैं MP3। यहाँ पे आप वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं, ऑडियो डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमें चाहिए सिर्फ ऑडियो, तो हम ऑडियो पे क्लिक कर देंगे और ये ऑडियो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू हमें कर देना है। तो अलाउ करने के लिए पूछेगा तो हम इसे अलाउ कर देते हैं। तो हम न्यू प्रोजेक्ट ले लेते हैं और टिकटॉक लाइक वीगो वीडियो के लिए 9:16 रेशियो का जो ये है इस पे ले लेना है। हम लोग को प्रोजेक्ट का कोई नाम दे देते हैं। चलिए ओके कर देते हैं। तो सबसे पहले कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको कोई एक मीडिया जो कि आप रिकॉर्ड किए हैं ऑडियो जो कि आप रिकॉर्ड किए हैं वीडियो, उसे आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो हम सेलेक्ट कर लेते हैं इस वीडियो को और हमें लास्ट में लाफिंग का ऑडियो ऐड करना है। तो चलिए आ जाते हैं हम अपने टाइमलाइन पे। अगर आप चाहते हैं आगे से या पीछे से थोड़ा कट करना, तो आप जहाँ तक कट करना चाहते हैं इस पर क्लिक करके इसको आप ले आए, ये वीडियो कट हो जाएगी इधर की। तो हमें अभी कट नहीं करना है, या फिर आप राइट साइड से भी कट करना चाहें या फिर लेफ़्ट साइड से, राइट लेफ़्ट दोनों में आप वही सेम प्रोसेस
आगे पीछे करके इसको कट कर सकते हैं। तो हमें लास्ट में लाफिंग का ऑडियो ऐड करना है। तो हम 4 से 5 सेकंड के लिए इस ब्लू लाइन को इधर रख लेते हैं। अब यहाँ से जो ये दिख रहा है म्यूजिक, इस पे हमें क्लिक कर लेना है और म्यूजिक पे जाना है, और जो मैं अभी डाउनलोड किया ऑडियो उस पर हमें सिलेक्ट कर लेना है। तो ये रहा, इस पे प्लस पे क्लिक करके ये आ जाएगा। तो इसे अगर हम अपने जगह से डिस्प्लेस करना चाहते हैं तो यहाँ कर सकते हैं। चलिए लास्ट में आ गया। तो चलिए अब हम आपको प्रीव्यू करके दिखाते हैं। जैसे प्रिंस कुमार करते हैं वैसे ठीक इसी तरह यहाँ पे आपका ऑडियो में, आपके वीडियो में ये ऐड हो जाएगा। और आप ये ध्यान रखिएगा कि ये ज़्यादा इधर ना हो, क्योंकि आपका वीडियो फिर ब्लैक आने लगेगी। तो आप इसे आप एवरेज लेके इसके बराबर में रखिए। तो अब यह वीडियो तैयार हो चुका है, जैसा कि देख सकते हैं। मैं आपको फिर से एक बार बजा के दिखा देता हूँ। लाफिंग का साउंड आ चुका है। तो लास्ट में लाफिंग का साउंड आ चुका है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें कोई वाटर मार्क नहीं है। जैसा कि पिछले में जो डायरेक्ट प्ले स्टोर से डाउनलोड किया हुआ था उसमें वाटर मार्क आ जाता था, जो कि अच्छा नहीं लगता है। तो चलिए अब हम इसे सेव कर लेते हैं इस फाइल को। तो हमें सेव करने के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं एक्सपोर्ट पे क्लिक कर लेना है हम लोग को। यहाँ पे प्रोड्यूस वीडियो, तो फिर यहाँ सेव टू गैलरी फुल HD यहाँ पे देख सकते हैं। और नाम अगर चेंज करना चाहते हैं तो अभी भी चेंज हो जाएगा। तो हम अभी ऐसे ही रखने देते हैं और प्रोड्यूस पे क्लिक कर देते हैं। तो ये जैसा आपका वीडियो होगा उसके हिसाब से टाइम लेगा एक्सपोर्ट होने में। अगर आपको कोई दिक्कत होता है तो नीचे आप कमेंट करें, मैं आपको तुरंत रिप्लाई करूँगा। तो देख सकते हैं हमारा हो चुका है एक्सपोर्ट। अब ये चला गया है गैलरी में। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कर दें, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।